भीषण सत्ता बनने मंगल पांडे की ललकार। करो हाथ छोड़ो जाओ अपने देश से बाहर। रानी झांसी का क्या तोपे, रानी झांसी का क्या तोपे, नाराजी दिल्ली दरबार। योजना बनाई थी तो पहले इन्हीं टापुओं से धावा मारने की सोची थी, लेकिन बाद में इरादा बदलकर धनुषकोटि से हमला किया। इतिहास और पुराण में अंडमान द्वीप समूह इसी सिलसिले में याद किया जाता रहा है। तो दूसरी शताब्दी के रोमन भूगोल शास्त्री टॉमी ने इन टापुओं को दुनिया के पहले नक्शे में जगह दी और नाम रखा